सो आज अहमद आ रहा है, यस वही अहमद। सो प्लान ये है कि हम एक रेस्टोरेंट में जाएंगे, इसका नाम है कराची एक्सप्रेस। यहाँ की बिरयानी बहुत ही मशहूर है और सब लोग कहते हैं कि अगर आपने ऑथेंटिक कराची की बिरयानी खानी है तो कराची एक्सप्रेस जाएं। सो आज कराची के लड़के से हम वेरीफाई करवाएंगे कि क्या यहाँ की बिरयानी वाकई ऑथेंटिक है कि नहीं। लेकिन द पार्ट विच आई एम मोस्ट एक्साइटेड अबाउट इज कि उसके बाद हमारा बीच पे जाने का प्लान है रात को, एंड हम करेंगे बॉनफायर। सो राइट नाउ वी गोना ड्राइव टू लोकल कन्वीनियंस स्टोर और वहां से जाके खरीदते हैं आग जलाने के लिए लकड़ियां। अस्सलाम वालेकुम। क्यों वॉक किए? हम लोग आ रहे थे एक्चुअली। इतना अच्छा मौसम है, नया प्लान निकल गया। मैंने वो अम्मी भी कहती ना तुम्हें कोई चैन नहीं है कि एक जगह तुम खड़े तभी मैंने एग्जैक्टली ये बात की थी, मैंने कहा इसको चैन नहीं है। नहीं है मुझे भाई किसी चैन में मजाक नहीं कर रहा। आ रहे हैं हम सामने से। अच्छा तो आपने रोड नहीं क्रॉस की, क्रॉस नहीं हुआ है ना? अहमद ब्लैक शर्ट पहनी हुई है। अहमद ब्लैक शर्ट पहनी हुई है या रोड की दूसरी साइड। हाँ अच्छा अब ऐसा करो, रोड की दूसरी साइड पे आ जाए। अच्छा अहमद, इसमें ना वो मैंने एक वीडियो देखी थी, उसमें बता रहा था कि दो तरह की वुड्स होती है, एक वैक्स वाली होती है, इसको जलाने के लिए यूज किया जाता है, और एक लॉग्स होते हैं। So I think get this logged as much as I think it's easier to lit fire on. वैसे भी 3 घंटे वाला है, न्यू इज गुड। ये इतना छोटा था, हमने तो प्रॉपर बड़ा वाला बॉनफायर करना था। ये इसको जलाएगा मीजान, ये इसको ना। Yeah, so we can at least we can rely on it. ये वाले तो नहीं होते हमें जलाने के लिए? Then these two नहीं ये वाला तो इसका एक भी आता है। They're not cheap, man. They're expensive. Yeah. I just realized. काफ़ी देर डिस्कशन के बाद हमने 3 डिफरेंट टाइप ऑफ लकड़ियां लेने का फैसला किया और कराची एक्सप्रेस की तरफ रवाना हो गए। कराची एक्सप्रेस उन रेस्टोरेंट्स में आता है जो एक प्राउडली पाकिस्तानी रेस्टोरेंट है और उसकी हर चीज़ से पाकिस्तानियत झलक रही होती है। इस बोर्ड पे आप लोग कितने लोगों को रिकॉग्नाइज कर रहे हैं? लेफ्ट से शुरू करते हैं। सही जानवर। ओह या दैट गाय यूफोन वाला। You're right. I see फवाद खान, I see मेहदी हसन, नूर जहान, शाहिद अफरीदी, इमरान खान। उसी अकरम किधर है? right there. मोइन अख्तर। ओह या एग्जैक्टली नीचे। ये सारे नए बॉयज हैं। एंड इस साइड पे आप जाएं तो पूरा स्ट्रिंग्स जावेद नियादाद। स्ट्रिंग्स किधर है? बीच में कुक स्टूडियो की। ओह या कुक स्टूडियो के पास ये स्ट्रिंग्स है। हदीका क्यानी, वहीद मुराद, अली जफर आपका फेवरेट है? सदान सिद्दीकी, शान, हुमायूं सईद, नदीम, और वो सब कुछ जानते हैं हम। प्रॉपर कराची स्टाइल कलर, आई लव इट। जो कराची की बिरयानी होती है ना उसमें थोड़ा ज़्यादा स्ट्रॉन्गर ऑरेंज होता है, जो हैदराबादी होती है ना इंडिया की उसमें थोड़ा लाइट कलर होता है। एंड ये है पूरियाँ, एंड ये है धागा कबाब। वो इसमें है ना, इसमें धागा है। लोग बट सिंस यू फ्रॉम कराची, सो आपने इस बिरयानी को रेट करना है। पहले आप इसके कलर को रेट करें कि देखने में क्या कराची ऑथेंटिक है कि नहीं है। बिल्कुल है। उसकी देखिए जो ऑरेंज इसमें जो आ रहा है, इस पर जो टेल है डार्क ऑरेंज है थोड़ा सा, तो कलरिंग की। हाँ और इसमें कराची वालों की स्पेशलिटी है, जो इसमें जो क्या बोलते हैं उसको, खुसूसियात है इसका, वो आलू है। Many people debate कि बिरयानी में आलू होना चाहिए। और इसलिए इमरान खान ने कहा है कि आलू अच्छे होते हैं। मतलब आपने इसकी अपीयरेंस को पास कर दिया है। 100%. अब आ गया टेस्ट। Can you smell? Can you smell that? That's a very different. Yeah, I can. Smells nice. Me coming from Karachi, this is how I've grown up with biryani. Right. कि टेस्ट को टेस्ट पे डालते हैं। आप एक इसका लेना जरा टेस्ट। Okay जी। कराची एक्सप्रेस की ये ऑथेंटिक कराची वाली बिरयानी। पास किया। मैं लिटरली इस वक्त ये निवाला लेके कराची की गुलशन की कोई गली की शामियाने के अंदर बैठा हूँ। पास हो गई जी, पास हो गई। बिरयानी हमारी पास हो गई। तो अब इसको कैसे खाते हैं? तो बेसिकली आपने उठाया इसका पहले धागा। ओके। ये आपने यूँ करके जो धागा उठाया है, राइट। ओह ये तो वो सीज देखें इतने मुलायम बने हुए हैं, ये खुद ही निकाले। सो बेसिकली टेक दिस धागा लाइक दिस, राइट, एंड यू ड्रॉप ऑल द bits and pieces from this धागा। ओके। और ये इतने सॉफ्ट
आपको पता भी चले कि आप बीफ खा रहे हो क्या, इतने सॉफ्ट चीज़। और पहला ही नवाला लेने के बाद मैं भी कराची एक्सप्रेस की बिरयानी के मजे में झूम उठा। So the food did not disappoint at all. काफी अच्छा खाना था। यहाँ से हम अक्सर ऑर्डर करते रहते हैं, बट फर्स्ट टाइम यहाँ आके खाया है। Honestly, यहाँ के खाना was a much better option क्योंकि फ्रेश खाना था और बहुत ही मजेदार था। और हमारे कराची बॉय ने भी पास कर दिया है। So 100% कराची ऑथेंटिक। So खाना खाने के बाद हमने रुख किया बीच का। मैं एक पाँव पे खड़ा हूँ देर से। आपको गॉड पता है, मैं शर्ट बैग में रखी थी बस। ये ले आप अपने शर्ट जूते चेंज उठा के किया। इसमें रखते हैं। या यू हैव टू डू इट। इनको भी रखो। लेकिन उनको आगे वाली सीट पे हाँ, लाओ तो है ना बॉन्ड। नहीं यार रख देते हैं, आगे क्यों? अरे ओके परफेक्ट, बंद कर दो। या हुआ ये है कि आग के लिए हमें थोड़ी सी रेत को डिग करना पड़ेगा और आई थिंक जो बर्फ़ के लिए जो चीज़ हम यूज़ करते हैं दिस इज़ परफेक्ट फॉर इट। और इन्होंने गंदी लकड़ियां लाई और वो ऑलमोस्ट ना हुआ। यार उस बंदे ने हमें ख़राब लकड़ियाँ दे दी, गीली लकड़ियाँ। लड़कियाँ गीली लड़कियाँ हैं। वेरी नाइस। दिल के अरमा ज़बान पे बह गए। पता नहीं क्यों करता है इस तरह। अहमद कैसी फीलिंग आ रही है आपको? बस इस वक्त मैं क्लिफ्टन कहीं बैठा हुआ हूँ और पीछे से आवाज़ आने वाली है, या अल्लाह अल्लाह के नाम पे कुछ दे दे बाबा। Honestly, there are certain things that you do in life जिनको करने के बाद इंसान कहता है यार ये मैंने पहले क्यों नहीं किया। चांदनी रात, यारों का साथ, आग की रोशनी और पानी की आवाज़, इससे बेहतर क्या हो सकता है।